है। हाँ, पर वो तो बहुत दूर है और कालिया। अब इसका खेल खत्म। होली खेली है ना? ही करोगे या कुछ और भी करोगे? होली है! मजा आया! ये लो, एक आखिरी रंग। बारिश होने वाली है। भीम, मेरे दोस्त, शुक्रिया। भीम, तुमने आज फिर से सबको साबित करके बता दिया कि तुम ही ढोलकपुर की शान हो। होली मुबारक हो, होली मुबारक हो।